Hello students, good morning, good afternoon, good evening to everyone present on that side. I Vinay again welcome each and everyone on the same platform of the Live Physics VK channel. So students, I hope आप अपने घर में fit, fine, तंदुरुस्त और अपना और अपनी family का ध्यान रख रहे होंगे. So students, आज का ये lecture based on the electricity and specially आज का जो lecture है that depends upon or that contains your corner means आज के सेशन में हम लोग बात करेंगे आपके डाउट्स के बारे में, उन सारे न्यूमेरिकल्स और उन सारे डाउट्स के बारे में जो आप लोगों ने मुझे सेंड किए. ओके, सो विदाउट वेस्टिंग नॉट दैट मच टाइम, चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी असाइनमेंट को. मींस लेट्स स्टार्ट अबाउट द डाउट्स कॉर्नर, मींस आपके डाउट्स को स्टार्ट करना शुरू करते हैं. ओके, सो हियर वी हैव सम क्वेश्चंस जो मुझे गैदर हुए हैं पिछले कुछ दिनों के अंदर फ्रॉम द वेरियस स्टूडेंट्स एंड ऑन द बेसिस ऑफ द इलेक्ट्रिसिटी जितना हम लोग डील कर चुके हैं. तो चलिए करना शुरू करते हैं. सो दिस न्यूमेरिकल इज बीन द पार्ट ऑफ एच सी वर्मा असाइनमेंट जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की थी एंड द टू स्टूडेंट्स अलका एंड पारुल ने ये सेंड किया है. तो ये उन लोगों का डाउट है, होपफुली कुछ और लोगों का भी डाउट होगा. तो चलिए इसके बारे में स्टार्ट करते हैं. क्वेश्चन सेज फाइंड द पोटेंशियल ड्रॉप अक्रॉस द टू रजिस्टर्स shown in the figure. So this is your part one. He is asking the potential drop across the two resistor in the part A diagram. तो ये रहा हमारा A diagram. तो चलिए हमें इसका potential difference निकालना है, means दोनों का ही, दोनों के across voltage drop कितना होगा. तो ये simple 10th class का ही है. तो चलिए इसे जल्दी से कर लेते हैं. So 300 and 200, how they are connected? In series. So first of all, series of 300 ohm and 200 ohm. So the net resistance would be 300 plus 200. Okay, series connection hai. So our net resistance is 500 means 500 ohm. So what would be the current through the circuit? The current through the circuit would be net voltage by net resistance, jo hume chahiye. So the net potential 100 volt, net resistance 500. So the current through the circuit is 1.5 ampere. So इस circuit में से कितना current जा रहा है? 1.5 ampere जो मैंने diagram में और circuit में show कर दिया. Okay? So this current is going to flow through 300 as well as through 200 because both are in series. So the voltage across 300. तो चलिए इसकी voltage को V1 नाम दे देते हैं और 200 की voltage को V2 नाम दे देते हैं. तो V1 is equal to I into first का resistance यानी 300. So current is 1/5, resistance is 300 and when we solve it would be 60 volt. So what is the potential across 300 ohm? 60 volt. Similarly, potential across the second one would be IR2, current same रहेगा बेटा क्योंकि series connection है and the resistance is 200 which gives us 40 volt. So across the 200 हमारे पास potential कितना आया? 40 volt. This is the A part or you can say the answer for the first part जो हमें यहाँ पे मिला. Okay, so for the 300 के पास है 60 volt and 200 के पास आया 40 volt. और अगर हम इन दोनों का sum करें 60 plus 40 it gives the 100 volt जो हमारा total voltage था. Clear है? Now we will switch to the part B. Part B says a voltmeter of resistance 600 ohm. So 600 ohm is the voltage, is the resistance of voltmeter जो आपको B diagram में साफ साफ indicate कर रहा है right top corner पे दिख रहा है. Okay, he is used, mean that voltmeter is used to measure the potential drop across 300. तो ये जो voltmeter है ये 300 की voltage को measure करेगा. And we all know that from the 10th class, voltmeter is always connected in parallel. हाँ, अभी के लिए मैं आप लोगों को एक point जो सिखाना चाहता हूँ, वो बता देता हूँ. इसका reason मैं आपको next chapter, यानी when we are going to study the next unit, magnetic effect, you will get the proof for that. And that point is, voltmeter has high resistance. Voltmeter हमेशा high resistance का होना चाहिए, if we want to make it better. ओके, ऑन द अदर साइड इफ वी वांट टू मेक एम मीटर, अगर हम एम मीटर कनेक्ट करते हैं टू मेजर द करंट, इट शुड हैव लो रेजिस्टेंस.
इस बात को आपको याद रखना है. ऐसा क्यों, ये हमें नेक्स्ट चैप्टर में पता चलेगा. ओके, तो हमारा जो वोल्ट मीटर है उसका रेजिस्टेंस आप देख पा रहे हैं वेरी हाई है, 600 ओम, और वोल्ट मीटर इज ऑलवेज कनेक्टेड इन पैरेलल, तो वो भी पैरेलल में हो गया. नाउ ही सेज व्हाट विल बी द मेजर्ड पोटेंशियल ड्रॉप, यानी अब वो कितना पोटेंशियल ड्रॉप मेजर करेगा. तो वोल्ट मीटर किसके अक्रॉस वोल्टेज मेजर करेगा, वो मेजर करेगा 300 ओम के अक्रॉस. मतलब जितना पोटेंशियल 300 के पास होगा उतना ही वोल्ट मीटर रीड करेगा. बट ये फर्स्ट वाला डायग्राम नहीं है, क्योंकि फर्स्ट वाले डायग्राम में केवल दो ही रेजिस्टेंस थे, बट जो सेकंड डायग्राम है इसमें तीन रेजिस्टेंस आ गए, और वो तीसरा यानी थर्ड रेजिस्टेंस किसका है, वोल्ट मीटर का. तो ना चाहते हुए भी हमारे पास वो थर्ड रेजिस्टेंस आ गया है. तो चलिए देखते हैं कि अब वो वोल्ट मीटर कितना रीडिंग देगा, यानी वोल्ट मीटर कितना रीडिंग देगा मतलब 300 ओम के पास कितना वोल्टेज है. तो वैसे ही सॉल्व करेंगे जैसे हमने लास्ट किया था, बट दिस टाइम थोड़ा सिनेरियो बदल गया. सिनेरियो में क्या चेंज आया, दैट 600 और 300 पहले सीरीज में है, सॉरी पैरेलल में है, एंड देन 200 के साथ सीरीज में. तो चलिए हम लोग इस वाले पार्ट को नेक्स्ट मींस नेक्स्ट स्लाइड पे इस पे करने जा रहे हैं. तो चलिए अपने डायग्राम को नेक्स्ट स्लाइड पे लेके चलते हैं, एंड वी विल वर्क ऑन दैट, ताकि थोड़ा सा कंफ्यूजन ना हो. चलिए तो चलिए यहाँ पे काम कर लेते हैं, फिर हम बैक पे जाएंगे. तो हमें वोल्ट मीटर की रीडिंग चाहिए. सो फॉर द रीडिंग ऑफ द वोल्ट मीटर व्हाट वी नीड 300 ओम वोल्टेज. तो पर उससे पहले हमारे पास सॉल्व करना है, तो पहले सॉल्व करते हैं किसको, पैरेलल ऑफ व्हाट एंड व्हाट, 600 ओम एंड 300 ओम. फर्स्ट ऑफ ऑल बोथ दूस 600 और 300 पैरेलल में, सो पैरेलल इज 1/RP इज इक्वल टू, थोड़ा सा स्लो चल रहा हूँ, आप चाहें तो इसे फास्ट कर सकते हैं, मीन्स सीरीज पैरेलल की प्रैक्टिस हो ही गई होगी. LCM वुड बी 600, इट वुड बी 1+2, विट वुड बी 3/600, एंड द नेट रेजिस्टेंस ऑफ द पैरेलल इज 200 ओम. ओके, सो पैरेलल का नेट कितना आया, 200. आई एम गोइंग टू रीड्रॉ माई डायग्राम, मैं अपने डायग्राम को रीड्रॉ कर रहा हूँ. 600 और 300 का नेट आया 200 ओम. ओके, एंड दिस साइड वाला जो 200 है बेटा, ये अभी भी एज इट इज ही है, हमने उसे अभी भी टच नहीं किया है. And this is my 100 volt battery. Am I clear to that? Okay. Now what is the next step? Next step is series. Okay. So the series of 200 and 200. Kitna ho gaya total? 400. So what is our net resistance? The net resistance, our net resistance is how much? 400 ohm. Toh humara net resistance hai 400 ohm. Which is being connected across 100 volt battery. So what is the net current? वही वाला बात, net voltage divided by net resistance. So net voltage is 100, net resistance is 400. So our net current is 1/4 A. So what is the current? अब check out करेंगे everyone. So the current flowing through this circuit is 1/4 A. ओके, जैसा कि मैं आप लोगों को प्रीवियस असाइनमेंट में सिखा चुका हूँ, सीरीज पैरेलल में करंट और वोल्टेज, यानी हम अपनी गाड़ी को रिवर्स में लेके आएंगे. हम फ्रॉम हेयर टू हेयर आए थे, देन फ्रॉम हेयर टू हेयर, नाउ वी विल रिटर्न बैक, यानी हम अपने थर्ड सर्किट से सेकेंड सर्किट में जाएंगे. सर्किट नंबर 1, सर्किट नंबर 2, सर्किट नंबर 3. अब थर्ड से सेकेंड में जाइए, तो देखिए 400 ओम वॉज द सीरीज कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ. तो सीरीज में क्या सेम रहता है, करंट, तो हमारे पास करंट है 1/4. तो दिस लेफ्ट वाले 200 के पास होगा कितना, 1/4, और राइट वाले के पास भी कितना होगा, 1/4. अब राइट वाले 200 की जरूरत हमें है नहीं, क्योंकि हमें 300 तक जाना है, तो वी विल स्टडी दिस वन, हम इसे स्टडी करेंगे. ओके, सो बताइए, सो वी आर गोइंग टू फाइंड आउट व्हाट वोल्टेज ऑफ 200, वोल्टेज ऑफ 200 ओम, कौन सा वाला, जो लेफ्ट वाला है. तो V इज इक्वल टू व्हाट इज द करंट, 1/4, और रेजिस्टेंस इज 200, सो इट वुड बी 50 volt. सो व्हाट इज द वोल्टेज अक्रॉस 200, 50 volt. ओके, तो इस 200 के पास हमारे पास 50 volt आई. नाउ वी विल अगेन रिटर्न टू सर्किट नंबर 2 से वापस सर्किट नंबर 1 पे जाते हैं. ये 200 कैसे आया था, दिस 200 वॉज द पैरल कॉम्बिनेशन ऑफ 300 एंड 600,
और पैरेलल में क्या सेम रहती है, वोल्टेज। तो इस 300 के पास कितना वोल्ट, 50 वोल्ट, और 600 के पास भी कितना, 50 वोल्ट। सो व्हाट इज द वोल्टेज अक्रॉस 300, 50 वोल्ट। और अगर 50 वोल्ट के पास 300 है तो वोल्ट मीटर कितना रीड करेगा, 50 वोल्ट ही रीड करेगा, क्योंकि वोल्ट मीटर हमेशा पैरेलल में है। सो नाउ दिस टाइम द मेजर्ड वैल्यू, व्हाट इज द मेजर्ड वैल्यू ऑफ द पोटेंशियल डिफरेंस, कितना है हमारा, 50 वोल्ट। सो मेजर्ड वैल्यू ऑफ वोल्ट मीटर या पोटेंशियल डिफरेंस शोन बाय द वोल्ट मीटर इज 50 वोल्ट, यानी इस बार 300 के पास 50 वोल्ट आया। तो चलिए बैक चलते हैं स्लाइड पे, और बैक टू द स्लाइड आने के बाद जो हमारे पास कॉन्क्लूजन है, दैट कॉन्क्लूजन इज इन द फर्स्ट केस द वोल्ट मीटर और द वोल्टेज अक्रॉस 300 वॉज 60 वोल्ट, बट इन दिस केस इट इज 50 वोल्ट। यानी आप एक पैटर्न और एक चीज समझ पा रहे हैं, वो चीज ये है कि जब हमारे पास टू रजिस्टर थे, ओनली टू रजिस्टर थे, जैसा कि पार्ट ए में था, कोई वोल्ट मीटर नहीं था, तो 300 60 वोल्ट कंज्यूम कर रहा था, बट वोल्ट मीटर लगा देने से वही 300 50 वोल्ट कंज्यूम कर रहा है, और इसी वजह से वोल्ट मीटर ने 50 वोल्ट दिखाया। तो इसका मतलब अगर हम सर्किट में वोल्ट मीटर नहीं लगाते हैं तो गिवन रजिस्टर, फॉर एग्जाम्पल जैसा कि हमारे डायग्राम में 300 ओम, वो 60 वोल्ट कंज्यूम कर रहा था, तो इसका मतलब उसके पास 60 वोल्ट का पोटेंशियल ड्रॉप था, यानी उसके पास 60 वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस था। बट वोल्ट मीटर लगा देने से उसी सर्किट में उसी रजिस्टर के पास 50 वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस आ गया, यानी पहले वो ज़्यादा कंज्यूम कर रहा था और अब वो कम कंज्यूम कर रहा है। इसका मतलब वोल्ट मीटर आ जाने से हमारी जो रीडिंग है वो कम होगी या ज़्यादा होगी, कम हो जाएगी। और एक तरीके से अगर मैं आपको बताना चाहूँ, ये वोल्ट मीटर का एक लिमिटेशन है, दैट वोल्ट मीटर हमें किसी भी रजिस्टर की एक्चुअल पोटेंशियल डिफरेंस नहीं देता है, उसमें से थोड़ा सा कम पोटेंशियल डिफरेंस देता है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, एक्चुअल में तो 300 को 60 वोल्ट जा रहा था जब कुछ नहीं था, बट जब हमने उसे मेजर करने के लिए 600 ओम का वोल्ट मीटर लगाया तो वो 50 वोल्ट कंज्यूम कर रहा है, तो थोड़ा सा ड्रॉबैक है। तो एक तरीके से ये वोल्ट मीटर की एक लिमिटेशन है, और इस लिमिटेशन का ओवरकम आपको फ्यूचर अपकमिंग वीडियोस में, फ्यूचर अपकमिंग लेक्चर्स में मिल जाएगा, जहां पे हम लोग एक डिवाइस को स्टडी करेंगे, वी विल कॉल दैट एज अ पोटेंशियोमीटर। सो पोटेंशियोमीटर हमें किसी भी रजिस्टर या किसी भी डिवाइस की एक्यूरेट वैल्यू देता है, रादर देन वोल्ट मीटर थोड़ा सा कम करके देता है क्योंकि उसका रेजिस्टेंस हाई है। ओके, बट वोल्ट मीटर थोड़ा सा कॉस्ट इफेक्टिव है। तो किसी के दिमाग में आ रहा होगा, सर फिर लैब्स में क्यों यूज़ करते हैं, तो बता देता हूँ, इसे यूज़ करना थोड़ा आसान रहता है, ईजिली हर स्टूडेंट, एक 10th क्लास का स्टूडेंट भी इसे आराम से ऑपरेट कर सकता है, इसकी रीडिंग ले सकता है, और सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट, ये कॉस्ट इफेक्टिव है। सो उस वजह से ये सब है, बट फिर भी थोड़ा सा ड्रॉबैक इसमें रहेगा। ओके, सो आई होप ये वाला क्वेश्चन समझ गया। पार्ट ए में हमारे पास वोल्टेज ड्रॉप थी 60-40, बट पार्ट बी में हमारे पास वोल्टेज ड्रॉप है 50-50, यानी 50 वोल्ट है 300 ओम के पास, 50 वोल्ट थी इसके पास, तो टोटल 100 हो गई। फिर से क्लियर है ये क्वेश्चन? सो दिस क्वेश्चन, आई होप इन दो स्टूडेंट्स के डाउट, पारुल और अलका के डाउट क्लियर हो गए होंगे, बट सम मोर स्टूडेंट जिनके भी डाउट्स हैं वो प्लीज़ इसे रेक्टिफाई रखेंगे। क्लियर है? ओके, now we will proceed to the next question, and here I have a next doubt, and this doubt is from a student name as Sudha and Bhupinder. दो students का ये doubt है, और कुछ और students का भी ये पक्का रहा होगा, कुछ लोगों ने share नहीं किया, so please student do not hesitate to share your doubts. जितने ज़्यादा doubts आप मुझसे पूछेंगे मैं उतनी ज़्यादा videos के साथ आपके सामने आता रहूँगा। तो चलिए इस पर start करते हैं। What does question says? Question says the EMF of battery is 4 volt. तो चलिए एक डायग्राम बना लेते हैं। So I have a battery of EMF 4 volt. Check this out. Okay, done. Having internal resistance 0.5. So the internal resistance symbol is small r. This one is 1.5 ohm. तो ये हमारा सेल है बेटा. Okay? या बैटरी बदला सकते हो. Okay? So ये हमारी बैटरी हो गई 4 volt and internal 1.5 ohm. इट्स पोटेंशियल डिफरेंस इज मेजर्ड बाय वोल्ट मीटर। तो इसका पोटेंशियल डिफरेंस मेजर करने के लिए हमने एक वोल्ट मीटर लगा दिया भाई, इसके पैरेलल में ये लगा दिया। ओके,
हैविंग रेजिस्टेंस 1000 ओम। ओके, अभी अभी हमने बात की वोल्ट मीटर का रेजिस्टेंस वेरी हाई होता है, तो आप देख पा रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में भी इसका रेजिस्टेंस वेरी हाई। ओके, नाउ ही इज आस्किंग कैलकुलेट द परसेंटेज एरर इन द रीडिंग ऑफ द वोल्ट मीटर। तो अभी अभी मैं आपसे बात करके आया हूं कि वोल्ट मीटर के लगने से देर इज अ स्मॉल एरर इन द रीडिंग, क्योंकि उसका रेजिस्टेंस ज्यादा है। तो अगर आपके पास टोटल वोल्टेज, जैसा कि हम लोग लास्ट में देख पा रहे थे कि अगर आपके पास टोटल वोल्टेज कुछ है 10 वोल्ट ही है फॉर एग्जांपल, तो उसके पास हाई रेजिस्टेंस होने से कुछ वोल्टेज वो वोल्ट मीटर यानी कुछ एनर्जी वो वोल्ट मीटर भी कंज्यूम कर लेता है इन द फॉर्म ऑफ हीट और अदर आस्पेक्ट, और उसकी वजह से हमें जो रीडिंग मिलती है वो थोड़ा सा कम मिलता है। तो हमें वही परसेंटेज ऑफ एरर निकालना है। तो सबसे पहले एवरीवन चेक दिस आउट, व्हाट इज आर ट्रू वैल्यू, ट्रू वोल्टेज कितनी है हमारे पास, ट्रू वोल्टेज यानी ट्रू ईएमएफ भी बुला सकते हो, कितना है 4 वोल्ट, ये हमारा ट्रू है। अब हमें मेजर्ड कितनी होगी वो देखते हैं। तो वोल्ट मीटर कितना रेजिस्टेंस 1000 ओम, तो एक तरीके से हम इसे एक्सटर्नल रेजिस्टेंस की तरह ट्रीट कर लें। ओके, तो वोल्ट मीटर कितना मेजर करेगा, वोल्ट मीटर उतना ही मेजर करेगा जितना इस एक्सटर्नल के पास होगा, एक्सटर्नल माने 1000 ओम के पास होगा, क्योंकि वही तो उसका रेजिस्टेंस है। तो यानी हमें वोल्टेज ऑफ एक्सटर्नल चाहिए, वोल्टेज ऑफ एक्सटर्नल मतलब टर्मिनल वोल्टेज, यानी दिस टाइम द ऑब्जर्व्ड वैल्यू, जो ऑब्जर्व्ड वैल्यू होगी हमारी, यानी वोल्ट मीटर जो रीडिंग होगी, द रीडिंग ऑफ वोल्ट मीटर जो होगा दैट वुड बी न्यूमेरिकली इक्वल टू टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस और टर्मिनल वोल्टेज। समझ पा रहे हो? तो यानी इस बार वोल्टेज वही रीड करेगा जो टर्मिनल की वोल्टेज होगी। और दूसरी भाषा में भी समझिए, आप लोगों ने वोल्ट मीटर को कहाँ लगाया, चेक दिस आउट, सो वोल्ट मीटर इज कनेक्टेड अक्रॉस द टर्मिनल्स, ये हमारा टर्मिनल ए पॉजिटिव, ये हमारा टर्मिनल बी ऑफ द बैटरी। तो हमारा जो वोल्ट मीटर है वो अक्रॉस द टर्मिनल्स है। तो यानी वोल्ट मीटर कितना मेजर करेगा, वोल्ट मीटर मेजर करेगा जितना अक्रॉस द टर्मिनल है। तो चलिए काम करना शुरू करते हैं। तो सिंस इस सर्किट के लिए E इज इक्वल टू क्या होगा बेटा, E इज इक्वल टू V प्लस I इंटू स्मॉल r, तो V इज इक्वल टू E माइनस आई आर। एम आई क्लियर विद दैट? सो ई एम एफ ऑफ दिस सर्किट है हमारे पास, ये रहा हमारा ई एम एफ 4 वोल्ट, इंटरनल है बट करंट नहीं है। तो चलिए सबसे पहले करंट का अरेंजमेंट करते हैं। सिंस करंट क्या होता है, नेट ई एम एफ डिवाइडेड बाय नेट रेजिस्टेंस, सो व्हाट इज द नेट ई एम एफ 4। अब नेट रेजिस्टेंस बता सकते हैं बेटा, सो 1000 ओम इज बीन कैरीड बाय द वोल्ट मीटर, वोल्ट मीटर कितना कैरी कर रहा है, वोल्ट मीटर इज कैरिंग द 1000 ओम रेजिस्टेंस जो हमारे पास कैरी कर रहा है, एंड 1.5 ओम वो हमारा इंटरनल है। तो ये जो हमारा एक्सटर्नल है 1000 ओम और जो इंटरनल है, हाउ दे आर कनेक्टेड, सीरीज। तो हमारा नेट रेजिस्टेंस मैं थोड़ा जल्दी लिख देता हूँ, 1000 प्लस 1.5, तो मैंने एक स्टेप बचाया है। ओके, तो हमारे पास नेट करंट 4 डिवाइडेड बाय 1000 1.5, डेसिमल हटा लेते हैं, 40 डिवाइडेड बाय 10,015 एम्पियर। एम आई क्लियर? मैं इसे यहाँ पे सॉल्व नहीं करूँगा, इसे ऐसे ही रखता हूँ। सो लेट अस प्लेस दिस वैल्यू इन द इक्वेशन वन, इक्वेशन वन में रखें इसकी वैल्यू। सो हमारे पास टर्मिनल वोल्टेज कितना आएगा, ई इज बीन 4, तो हमारे पास टर्मिनल वोल्टेज 4 माइनस आई कितना है हमारे पास, 40 डिवाइडेड बाय 10015 इंटू इंटरनल रेजिस्टेंस हमारे पास कितना है 1.5। तो यहां से हमारे पास क्या आ सकती है, टर्मिनल वोल्टेज सॉल्व कर सकते हैं। ओके, एक और बात मैं आपसे बोलना चाहता हूं और मैंने आपसे डिस्कस भी किया है, टर्मिनल वोल्टेज की एक अनदर डेफिनेशन है। व्हाट इज दैट डेफिनेशन, व्हाट इज द टर्मिनल वोल्टेज, इट इज ऑल्सो द वोल्टेज अक्रॉस एक्सटर्नल। ओके, टर्मिनल वोल्टेज का दूसरा नाम भी तो यही है, द वोल्टेज अक्रॉस एक्सटर्नल डिवाइस और एक्सटर्नल रजिस्टर। तो एक तरीके से हम इसे I इंटू कैपिटल R भी तो कर सकते हैं। तो एक तरीका तो आपके पास ये रहा, और अगर आप अपने क्वेश्चन को थोड़ा सिंप्लीफाई रखना चाहते हैं तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। सो लेट अस डू बाय दिस मैनर, इंटू एक्सटर्नल इज 1000, एंड व्हेन आई गेट टू सॉल्व दैट, जब मैं इसे सॉल्व करूंगा, यू विल गेट योर आंसर इन अ
3.994 वोल्ट, इट इज 4 वोल्ट, यानी हमारे पास टर्मिनल वोल्टेज कितनी आई, 3.994 वोल्ट। टर्मिनल वोल्टेज माने द वोल्टेज अक्रॉस एक्सटर्नल, एक्सटर्नल कौन है, 1000 ओम है, और 1000 ओम किसका वो रजिस्टर रेजिस्टेंस है, वोल्ट मीटर का। तो एक तरीके से आपके वोल्ट मीटर ने रीडिंग कितनी दी, द रीडिंग ऑफ वोल्ट मीटर इज 3.994 वोल्ट। देखो सेल का ईएमएफ एक्चुअली कितना है, 4 है, और वो रीडिंग कितना दे रहा है, 3.994, तो डेफिनेटली एक एरर है। तो बता सकते हैं एरर कितना आ रहा है, सो एरर इज 4 - 3.994 विच इज इक्वल टू हाउ मच, 0.006 वोल्ट। तो वेरी स्मॉल एरर है यहाँ पे, बट एरर है। सो एरर कितना आया, 0.66 वोल्ट। तो चलिए परसेंटेज एरर निकाल देते हैं। तो आई एम गोइंग ऑन द लेफ्ट साइड, लेफ्ट कॉर्नर पे आ रहा हूँ बेटा मैं। सो द परसेंटेज एरर, तो ये तो सिंपल है, परसेंटेज कैसे निकालते हैं, एरर डिवाइडेड बाय ट्रू वैल्यू इनटू 100। सो व्हाट इज आर एरर, हमारा एरर क्या है बेटा, एरर इज 0.006, ट्रू वैल्यू इज 4 इनटू 100, एंड व्हेन वी सॉल्व दैट पार्ट आर एरर वुड बी 0.15%। सो व्हाट इज द एरर इन द मेजरमेंट ऑफ द रीडिंग ऑफ द सेल, मतलब सेल का ईएमएफ तो था 4 वोल्ट, बट वोल्ट मीटर यूज करना पड़ा, क्या करने के लिए, उसकी रीडिंग करने के लिए, तो हमने सेल के अक्रॉस वोल्ट मीटर लगा दिया, बट वोल्ट मीटर वॉज ऑफ 1000 ओम। अब वोल्ट मीटर का रेजिस्टेंस हाई होता है, ऐसा क्यों, ये तो हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में वेरी फर्मली डिटेल में समझेंगे, अभी के लिए आप याद रखिए इट इज ऑफ वेरी हाई रेजिस्टेंस। अब पॉइंट यहाँ पे ये आ गया कि हाई रेजिस्टेंस है तो कुछ ना कुछ वो भी कंज्यूम करेगा, तो यानी अब जो वोल्ट मीटर हमें रीडिंग देगा वो रीडिंग वही होगी जो टर्मिनल वोल्टेज होगी। अब टर्मिनल वोल्टेज निकाला वो डिफरेंट मिला, आप देख पा रहे हो हमारी टर्मिनल वोल्टेज कितना आया, द टर्मिनल वोल्टेज इज 3.994, ये रहा हमारा टर्मिनल वोल्टेज, और हमारा ट्रू था 4 वोल्ट, तो एरर इज 0.06 एंड परसेंटेज इज दैट मच। सो आई होप ये क्वेश्चन मेरा सुधा भूपेंद्र एंड वेरी मच अदर कुछ स्टूडेंट्स को भी क्लियर होगा जिनके भी ये डाउट रहे होंगे, डन है। सो आई होप ये सेकेंड डाउट भी क्लियर है बेटा, ओके नाउ प्रोसीड टू द नेक्स्ट। ओके सो हेयर आई गॉट द नेक्स्ट डाउट फ्रॉम अ स्टूडेंट नेम एज हर्ष। तो हर्ष ने एक डाउट भेजा है एंड दिस क्वेश्चन इज अ पार्ट ऑफ ऑल इंडिया 2013 के कंपार्टमेंट के पेपर में आया था, तो चलिए क्वेश्चन को देखते हैं, व्हाट इज दैट क्वेश्चन। क्वेश्चन सेज अ यूनिफॉर्म वायर ऑफ रेजिस्टेंस 12 ओम। तो चलिए लेट सपोज आई हैव अ वायर नेम एज ए बी एंड दिस ए बी हैज अ रेजिस्टेंस 12 ओम। ओके सो द रेजिस्टेंस ऑफ द ए बी वायर इज ऑफ 12, सो रेजिस्टेंस इज 12 ओम, डन है। ओके ही सेज इट इज कट इनटू 3 पीसेस ऑफ रेशियो 1:2:3। तो चलिए 3 पीसेस में कर लेते हैं, पीस 1, पीस 2 एंड 3, 1:2:3। तो अगर हम यहां से रेजिस्टेंस निकालना चाहें सो वी विल टेक ईच पार्ट एज अ एक्स, सो एक्स प्लस 2x प्लस 3x विच इज 6x एंड दिस वुड बी द 12। सो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ x, वैल्यू ऑफ x इज 2। सो यहां से हमें पता चल गया द रेजिस्टेंस हमारे फर्स्ट सेक्शन का होना चाहिए 2 ओम विच वुड बी x, सेकेंड इज 2x सो इट शुड बी 4 ओम, ओके एंड द थर्ड पार्ट वुड बी 3x एंड दैट वुड बी 6 ओम। सो द टोटल इज 6 + 4 = 10 + 2 = 12। ओके नाउ ही सेज ऑल द 3 पीसेज आर कनेक्टेड इन द फॉर्म ऑफ ट्राइंगल। तो चलिए इनको ट्राइंगल बना लेते हैं, सो दिस इज माई ट्राइंगल ऑल द 3 पीसेस, ओके इन द फॉर्म ऑफ ट्राइंगल। ओके अ सेल ऑफ 8 वोल्ट, एक सेल ले लेते हैं ऑफ 8 वोल्ट एंड इंटरनल 1 ओम। आप देख पा रहे हैं मैं ड्रॉ कर रहा हूं, जैसे जैसे मैं क्वेश्चन को रीड कर रहा हूं आई एम जस्ट ट्रांसफॉरिंग माई क्वेश्चन इन टू द फॉर्म ऑफ डायग्राम। ओके सो सेल विद 8 वोल्ट एंड 1 ओम इंटरनल इज कनेक्टेड अक्रॉस द हाइएस्ट ऑफ द 3 रजिस्टर। तो सेल कहाँ पे है, सेल वो जो 3 पार्ट्स हमने डिवाइड किए उनमें से जो हाइएस्ट है उसके अक्रॉस है, तो हाइएस्ट कितना है 6,
तो आई थिंक 6 ओम यहाँ पे होना चाहिए, बाकी बच गया 2 ओम एंड 4 ओम, वो आप कहीं पे भी लगा सकते हैं। सो दिस वुड बी द फाइनलाइज्ड फॉर्म ऑफ द डायग्राम, ये हमारे इस क्वेश्चन का डायग्राम वर्जन है जो हमें हेल्प करने वाला है। नाउ ही इज आस्किंग कैलकुलेट द करंट थ्रू ईच पार्ट। अब क्वेश्चन हमारे लिए बहुत आसान हो गया, यानी हम अपने क्वेश्चन को अब मॉडिफाई करेंगे। तो पहले 2 और 4 सीरीज कनेक्शन कितना हो गया 6 ओम, तो कुछ डायग्राम अगर मॉडिफाई होता है सो अपर पार्ट हमारा 6 ओम हो गया, जो लोअर 6 ओम था उसे मैंने अभी भी टच नहीं किया है, वो 6 ओम एज इट इज है, कनेक्टेड अक्रॉस अ बैटरी ऑफ 8 वोल्ट एंड 1 ओम इंटरनल। तो ये 1 ओम इंटरनल है, 8 वोल्ट है। अब बताइए 6 और 6 आर इन पैरेलल, सो इन द पैरेलल इट वुड बी 6/2 3 ओम। 6/2 क्यों किया, दोनों रेजिस्टेंस इक्वल थे, तो 1/6 + 1/6 आप समझ ही गए होंगे, अब आसान है। सो द नेट रेजिस्टेंस इज 3 ओम, बैटरी 8 वोल्ट विद इंटरनल 1 ओम, एंड दिस इंटरनल कैसे कनेक्टेड है हमारे पास सीरीज में, तो इंटरनल और एक्सटर्नल हमेशा सीरीज में रहते हैं, तो नेट रेजिस्टेंस इज 4 ओम। गेट दैट पॉइंट, सो द नेट रेजिस्टेंस इज 4 ओम विद बैटरी 8 वोल्ट, 1 ओम इंटरनल मैं ऑलरेडी इंक्लूड अब कर चुका हूं, तो आई थिंक एम आई क्लियर ये सीरीज ऑफ डायग्राम जो मैंने आपके सामने बनाए। तो चलिए अब करंट निकालते हैं, तो जल्दी जल्दी साइड में काम कर लेते हैं, तो इस वाले से लास्ट सर्किट से शुरू करते हैं। तो करंट इज इक्वल टू आई इज इक्वल टू वी बाय आर 8/4, दैट वुड बी 2 एम्पियर। ओके, तो यहां से कितना एम्पियर करंट जाएगा, 2 एम्पियर जाएगा। अब डायग्राम को रिवर्स में देखते हैं, सो 4 ओम वॉज द सीरीज ऑफ 3 एंड 1, सीरीज में क्या सेम रहेगा करंट, सो 3 ओम से 2 एम्पियर और 1 ओम से भी 2 एम्पियर। ओके, अब 3 ओम रेजिस्टेंस है, क्या है हमारे पास करंट है, तो क्या हम इसकी वोल्टेज निकाल सकते हैं, वोल्टेज ऑफ 3 ओम, तो V इज इक्वल टू I इंटू R, तो 2 × 3 विच इज हाउ मच 6 वोल्ट, मिल गया आपको। तो इसका मतलब अक्रॉस द 3 ओम वी हैव 6 वोल्ट। अब 3 ओम को रिवर्स में देखिए, 3 ओम किससे बना था बेटा, 3 ओम वॉज द पैरेलल ऑफ 6 एंड 6, तो पैरेलल में क्या है वोल्टेज सेम जाएगी, क्लियर जाएगी। सो जो डिनोमिनेटर का 6 ओम है इसके पास करंट कितना जाएगा, आई इज इक्वल टू वी बाय आर 6/6 1 एम्पियर। सो वॉट इज द करंट ऑफ दिस 6 ओम, द करंट थ्रू दिस डिनोमिनेटर इज 1 एम्पियर, और अगर अपर वाले पे भी अगर कैलकुलेशन करें तो वहां पे भी 1 एम्पियर ही जाएगा, तो 1 एम्पियर और यहां पे भी 1 एम्पियर। ओके, ये दोनों का 1 एम्पियर आया क्योंकि टोटल करंट 2 एम्पियर आ रहा था अगर हम बैक साइड में देखें। ओके, और ये जो अपर वाला 6 ओम है, दिस 6 ओम, अगर हम इसे बैक में देखें तो इट इज़ अ सीरीज ऑफ 2 एंड 4। ओके, और सीरीज में क्या सेम रहता है, करंट सेम रहता है, तो अगर ये 6, 2 और 4 का सीरीज कनेक्शन है तो सीरीज में करंट सेम, सो 2 ओम के पास 1 एम्पियर। ओके, यहाँ से गया 4 ओम के पास भी 1 एम्पियर, तो ये करंट 1 एम्पियर फ्लो कर रहा है, और 6 ओम के पास 1 एम्पियर, टोटल करंट हमारा 2 एम्पियर था। सो दिस वुड बी द फाइनल रिप्रेजेंटेशन, फाइनल कॉन्क्लूजन जो उन्होंने पूछा है, कैलकुलेट द करंट थ्रू ईच पार्ट ऑफ द सर्किट, सर्किट के हर पार्ट से कितना करंट है। सो 2 ओम से 1 है, 4 ओम से भी 1 है क्योंकि सीरीज है, 6 ओम से भी 1 है, दैट नॉट बिकॉज सीरीज है, बिकॉज क्योंकि वैल्यू सेम आ रही थी, टोटल करंट हमारा 2 एम्पियर था। एम आई क्लियर टू दैट, सो आई होप हर्ष का ये डाउट क्लियर हो गया होगा, और अगर किसी और स्टूडेंट का भी है तो उसको भी ये डाउट क्लियर हो गया होगा। गेट दैट पॉइंट, ओके, नाउ प्रोसीड टू द नेक्स्ट वन, एंड दिस डाउट इज फ्रॉम द 2 स्टूडेंट्स कंचन एंड पारुल, सो दे शेयर दिस डाउट फ्रॉम द एनसीईआरटी पार्ट, एंड द क्वेश्चन सेज वी हैव अ ड्राई सेल ऑफ ईएमएफ 1.5। ओके, तो हमारे पास एक सेल है, ड्राई सेल, ओके, 1.5 वोल्ट विद इंटरनल 0.1 ओम, सो दिस इज माई इंटरनल, दिस इज माई ईएमएफ 1.5 वोल्ट, कनेक्टेड अक्रॉस आ रजिस्टर इन सीरीज, तो एक रजिस्टर लगा लेते हैं भाई, ये रहा हमारा एक्सटर्नल रजिस्टर कैपिटल आर, इसका कोई वैल्यू नहीं गिवन है,
in series with very low resistance ammeter. So to measure the current we need ammeter, और जैसा कि मैंने आपको आज के पहले ही starting में बताया था, ammeter possesses the very low resistance. तो ये हमारा ammeter है very low resistance का. So by saying the very low resistance, अभी वो ये clear करना चाहता है that ammeter resistance हमारे लिए considerable नहीं है, हम उसको लेके कोई tension नहीं लेंगे. When the circuit is switch on, जैसे ही हमने सर्किट को स्विच ऑन कर दिया, की को प्लग इन किया, एममीटर रीड्स वैल्यू ऑफ 2 एम्पियर करंट. तो कितना करंट दिखा रहा है? 2 एम्पियर. इसका मतलब सर्किट से 2 एम्पियर करंट इज बीन फ्लोइंग. ओके, सो व्हाट इज द स्टडी पार्ट? ए, द रेट ऑफ केमिकल एनर्जी कंजप्शन ऑफ द सेल. तो सेल ने कितना केमिकल एनर्जी कंज्यूम किया है, हमें ये पता लगाना है. सो पार्ट ए पे आ जाते हैं. सो केमिकल एनर्जी, बट रेट ऑफ वर्ड मींस ही इज आस्किंग पर यूनिट टाइम. सो केमिकल एनर्जी कंज्यूम्ड बाय सेल पर यूनिट टाइम, दिस इज नोन एज द पावर. तो ये हमारी पावर के बारे में आस्क कर रहा है. सो पावर हैज अ फॉर्मूला, सिंपल, पावर इज वी आई. सो व्हाट इज द वोल्टेज ऑफ द सेल मींस द ईएमएफ ऑफ द सेल. तो मैं यहाँ पे ई वर्ड यूज करना प्रेफर करूंगा क्योंकि हमें सेल का चाहिए. तो सेल का ईएमएफ है 1.5 एंड करंट थ्रू द सेल 2 एम्पियर, क्योंकि एक्सटर्नल और इंटरनल दोनों सीरीज में हैं. सो इट वुड बी 2, सो इट वुड बी 3 वॉट और आई कैन से 3 जूल पर सेकेंड. सो आई थिंक पहला पार्ट क्लियर हो गया सबको. ओके, पार्ट 2 पे सारे स्टूडेंट्स ध्यान देंगे. ही आस्क रेट ऑफ एनर्जी डेसिपेटेड इनसाइड द सेल, यानी सेल के अंदर कितना एनर्जी डेसिपेट हुआ, सेल के अंदर कितना एनर्जी पर यूनिट टाइम. सो इस बार हमें एनर्जी पर यूनिट टाइम चाहिए, बट सेल के अंदर कितनी एनर्जी कंज्यूम्ड हुई पर यूनिट टाइम, यानी सेल ने कितना एनर्जी कंज्यूम, यानी हमें पावर तो चाहिए बट सेल कितना कंज्यूम कर रहा है, सेल कितनी एनर्जी खा रहा है वो चाहिए. तो सेल का रेजिस्टेंस कितना है? 1.01 ओम है, ये आप जानते हो. और करंट हमारे पास है ही, तो ये भी आप लोग एक तरीके से देख सकते हो, ये आप लोग एक तरीके से समझ भी सकते हो. ओके, तो सेल का ले आते हैं, प्लीज़ काम करना शुरू कर देते हैं. तो यहाँ से हमारे पास वैल्यू कितनी आ जाएगी बेटा? द पावर इज आई स्क्वेयर इंटू आर, क्योंकि हमारे सेल के अंदर से करंट कितना जा रहा है? 2 एम्पियर. यही करंट हमारे सेल के अंदर से जा रहा है, तो इट वुड बी 2 स्क्वायर इनटू इंटरनल रेजिस्टर 0.5. लेट मी क्लियर दिस सिंबल. इस रेजिस्टेंस को इंटरनल रखेंगे क्योंकि सेल ने कितना रेजिस्टेंस है भाई, सेल के पास स्मॉल आर रेजिस्टेंस है, तो कितना पावर लेगा? आई स्क्वायर इनटू आर, सो इट वुड बी 0.1 ओम है, माय मिस्टेक. द इंटरनल रेजिस्टेंस इज 0.1, मैंने वैल्यू थोड़ा सा मिस्टेक गलती से ले लिया, इट इज 0.1. ओके, सो 0.1, सो 0.4 वॉट. सो 0.4 वॉट इज द रेट ऑफ एनर्जी डेसिपेटेड इनसाइड द सेल. क्लियर है? अब आ जाते हैं थर्ड पार्ट पे, पार्ट नंबर सी पे ध्यान से देखते हैं. ओके, सो पार्ट नंबर सी की तरफ अगर हम ध्यान से देखें तो यहां पे देख रहे हैं, आई एम ऑन द अप साइड. सो पार्ट सी इज आस्किंग फॉर दैट रेट ऑफ एनर्जी डेसिपेटेड इनसाइड द रजिस्टर. फिर वही रेट बट रजिस्टर का, रजिस्टर कौन? एक्सटर्नल. अब हमें एक्सटर्नल की चाहिए, तो यहां पे आप दो तरीके अपना सकते हो, बट अगर मैं आपको पहले एक बार स्टडी और एक बार इलेबोरेटेड मैथड दे देता हूं, तो एक्सटर्नल का चाहिए, तो यहां पर हमें एनर्जी पर यूनिट टाइम चाहिए बट एक्सटर्नल की. तो फिर वही आई स्क्वायर इनटू आर, बट हमारे पास एक्सटर्नल की वैल्यू ही नहीं है. तो यहां पर हम लोग अपना एक्सटर्नल फाइंड आउट करेंगे कैसे, दैट द नेट वोल्टेज इज इक्वल टू नेट करंट बाय नेट रेजिस्टेंस. ये तो होता है, तो नेट ईएमएफ कितना है? 1.5. नेट करंट हमारे पास है 2 एम्पियर, नेट रेजिस्टेंस इज कैपिटल आर प्लस 0.1. ये वाला स्टेप समझ में आया? हमारा जो नेट रेजिस्टेंस है वो कैपिटल आर प्लस 0.1 है पूरे सर्किट का. तो यहां से हमें क्या वैल्यू मिलने वाली है? इफ आई गो विद द क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, 1.5 कैपिटल आर प्लस 0.15 इज इक्वल टू 2,
और 1.5 कैपिटल आर. सो इफ़ आई गो ऑन दैट साइड तो वहाँ पे चलिए मैं यहाँ पे सब्ट्रैक्ट करना शुरू कर देता हूँ. ओके सॉरी, ये हमारे पास डन आ चुके हैं. तो E इज इक्वल टू आई आर. ओके डन. सॉरी वन स्मॉल मिस्टेक, मैं ड्यू टू दैट इलेबरेशन एक छोटा सा एरर कर दिया मैंने. सो आई होप आप लोगों ने फाइंड आउट कर लिया होगा वो एरर या मुझसे वो गलती को. ओके दैट स्मॉल एरर बाय मिस्टेकन आई हैव डन दैट नेट EMF इज इक्वल टू आई इंटू नेट रेजिस्टेंस. इट इज़ माई एरर. ओके सो आई एम आस्किंग फॉर दैट. सो नेट EMF इज 1.5, नेट करेंट 2 एंड नेट रेजिस्टेंस इज R प्लस 0.1. सो इफ आई गो विद दैट इट वुड बी 2R प्लस 0.2. सो वॉट वुड बी द 2R? सो द 2R वुड बी 1.3 और एक्सटर्नल वुड बी 0.654. So what is the value of the external resistor that we got from here? It is 0.65. तो अगर अब हमें external मिल चुका है तो I think अब हम अपने external की power निकाल सकते हैं by using this formula. I square, current तो उसके पास same है, 2 square into 0.65. So it is 4 into 0.65. Okay, and when I solve that, it would be 2.6 volt. So what is the energy or what is the rate of energy dissipated by external is 2.6 volt. Battery में कितना जा रहा है? 0.4. तो हमारे पास total कितना था? 3. आप ऐसे भी समझ सकते हो. And last part total output power. So last part is total output power is how much? 0.4 watt. It is the inside power. यानी cell ने कितना power या energy consume किया? Plus 2.6 watt. इट इज़ दी आउटसाइड पावर, वो पावर जो हमारे एक्सटर्नल में कंज्यूम हो रही है. तो वॉट इज द टोटल आउटसाइड पावर? इट इज़ बीन 3 वॉट. और ये जो हमारा टोटल आउटसाइड पावर है ये एग्जैक्टली बेटा उतना ही है जितनी हमारी केमिकल एनर्जी बनाई गई थी. तो केमिकल एनर्जी कितनी बनाई गई? 3 वॉट. और टोटल आउटपुट पावर कितनी मिली? 3 वॉट ही मिली. यानी उसका 0.4 इनसाइड कंज्यूम हो गया, 2.6 आउटसाइड, बट टोटल तो उतना ही था. मींस इट अगेंस्ट डिफाइन, ये एक बार डिफाइन या आप कह सकते हैं वेरीफाई करता है दैट लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी. यानी पार्ट ए में जो हमारे पास केमिकल एनर्जी है जो ये बोलता है कि जितनी टोटल केमिकल एनर्जी इन यूनिट टाइम आपका सेल कंज्यूम या बनाएगा उतनी ही टोटल पावर आउटपुट में आपको मिलेगी सोर्स से. हाँ वो अलग बात है कि सिंस सेल के पास खुद का भी एक इंटरनल होता है तो उसमें से कुछ हिस्सा या सम पार्ट ऑफ पावर सेल के अंदर कंज्यूम हो जाएगा और रिमेनिंग पावर फिर. एम आई क्लियर? तो आई थिंक ए और डी पार्ट में आपको समझना है और आपको समझना तो हर ही पार्ट को है कि वहाँ पे हमसे क्या पूछा गया. सो आई होप दिस बाय दिस क्वेश्चन मैंने कंचन पारुल के डाउट को क्लियर कर दिया होगा. और अगर किसी और का, एवरी टाइम वही बोलूँगा, एवरी स्टूडेंट दूसरे के डाउट में भी हमें इंटरेस्ट लेना है. गॉड नोज कब कौन सा क्वेश्चन हमारे इन फ्यूचर कमिंग एग्जामिनेशन, चाहे वो मेंस में हो चाहे वो आपके CBSE में हो, क्योंकि CBSE मेंस रिजेंबल ही हैं बेटा, कुछ हद तक क्वेश्चन सेम ही आते हैं. क्लियर है? ओके नाउ अगेन रिपीटेड बाय द टू सेम गर्ल कंचन एंड अलका, उन्होंने भी हमें एक डाउट सेंड किया है. तो चलिए एक बार इस क्वेश्चन को भी जल्दी से क्विकली कर लेते हैं क्योंकि बैटरी से ही रिलेटेड बहुत ज़्यादा डाउट आ रहे हैं. तो क्योंकि यही पे ज़्यादा डाउट है, क्योंकि यही रेस्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी से हम लोग फेमिलियर है क्योंकि वो 10th क्लास में हम लोगों ने देखा हुआ था. सो सेल एक नया टॉपिक है जो आपके पास इंट्रोड्यूस हुआ है, तो ये आपके लिए एक इम्पॉर्टेंट है. तो इस क्वेश्चन की क्या खासियत है, इस क्वेश्चन में क्या अच्छी वैरायटी है, क्या अलगनेस है, क्या डिफरेंटनेस है, वो एक बार बता देता हूँ. अलगनेस ना है ना, तो वो देख लेते, तो अलग से ही बात करते. ही सेज अ स्टोरेज बैटरी, एक बैटरी है जो स्टोरेज वाली है विद 8 वोल्ट एंड इंटरनल 1 ओम. ये हमारी वो स्टोरेज बैटरी है बेटा, डन है? ओके लाइक जैसे आपके इन्वर्टर के बैटरी होता है. ओके इट इज बीइंग चार्ज बाय 120 वोल्ट डीसी सोर्स. अब हम लोग इसे चार्ज करने वाले हैं 120 वोल्ट डीसी सोर्स से. अब मैंने आपको लेक्चर में ये चीज समझा चुका हूं और जब मैंने सेल का पहला लेक्चर लिया था तो वहां पे भी चार्जिंग के बारे में बताया था और अभी फिर से रिपीट कर रहा हूं दैट इफ वी वांट एनी सेल और एनी बैटरी टू बी चार्ज हमें उसमें करंट अपोजिट डायरेक्शन में फ्लो करवाना. यानी इफ वी वांट दिस सेल
टू बी चार्ज, अगर हम चाहते हैं ये सेल चार्ज हो तो वी हैव टू कनेक्ट अनदर सेल विद सेम पोलैरिटी, सॉरी सेम टर्मिनल, यानी ये जो 120 वोल्ट है इसका टर्मिनल पॉजिटिव है तो इसका भी पॉजिटिव इधर ही होगा, ठीक है। बिकॉज ऑफ दैट दो करंट फ्लो करेगा वो 120 के अकॉर्डिंग फ्लो करेगा इन दिस डायरेक्शन, जो इस वाले सेल यानी जो स्टोरेज सेल है उसके लिए ही। तो ये हमारा स्टोरेज सेल था, तो इसके लिए वो हमारे पास करंट अपोजिट डायरेक्शन में फ्लो करेगा जो कि उसे चार्ज करेगा। तो 120 वोल्ट इस तरीके से कनेक्टेड होगा यूजिंग 15 ओम रजिस्टर, 15 ओम का रजिस्टर यूज किया है एंड दिस इज। तो बाय दिस मैनर हम लोग इस तरीके से 8 वोल्ट स्टोरेज सेल को 120 वोल्ट डीसी से चार्ज कर रहे हैं। एम आई क्लियर? अब आपका क्वेश्चन बिल्कुल आसान है तो आप कंटिन्यू कर सकते हैं पार्ट वन से, द करंट इन द सर्किट। तो सबसे पहले हमें नेट वोल्टेज ऑफ द सर्किट चाहिए, तो 120 और 8 वोल्ट सेम टर्मिनल से कनेक्टेड हैं तो ईएमएफ सब्ट्रैक्ट होंगे, एक दूसरे को काटेंगे, तो आर नेट वोल्टेज इज 112 वोल्ट। ओके, तो हमारा नेट वोल्टेज आ गया, तो हम नेट करंट निकाल सकते हैं। सो नेट करंट इज इक्वल टू नेट वोल्टेज ऑफ द सर्किट डिवाइडेड बाय नेट रेजिस्टेंस, और कोई नेट रेजिस्टेंस बता सकता है वर्बली, इट वुड बी 16 ओम डायरेक्टली। सो 112 डिवाइडेड बाय 16, सो इफ आई गो विद द 4 और आप सीधा सा जा सकते हैं 7 जा, तो 16 7 जा 112, सो व्हाट इज द नेट करंट थ्रू द सर्किट, 7 एम्पियर। एम आई क्लियर विद दिस फर्स्ट पार्ट? अब यहां से आपको एक कॉन्सेप्ट समझना है, करंट इज 7 एम्पियर। अब ये जो 7 एम्पियर है ये 120 के अकॉर्डिंग फ्लो कर रहा है इस डायरेक्शन में, तो दिस 7 एम्पियर वुड कॉल एज डिस्चार्जिंग करंट। इसको क्या बुलाएंगे? डिस्चार्जिंग करंट, बट किसके लिए? 120 वोल्ट के लिए, क्योंकि वो उसमें से निकल के आ रहा है, अगर आप ऐसे समझते हैं तो। ऑन द अदर साइड दिस सेम 7 एम्पियर करंट विल अप्रोच इन अ स्टोरेज सेल जो कि उसके बिहेवियर के बिल्कुल अगेंस्ट है, तो दिस 7 एम्पियर करंट वुड कॉल एज चार्जिंग करंट। किसके लिए कहलाएगा ये चार्जिंग करंट? 8 वोल्ट के लिए। यानी यही 7 एम्पियर करंट 120 वोल्ट वाली बैटरी का तो डिस्चार्जिंग करंट है, बट 8 वोल्ट वाली का चार्जिंग करंट है, यानी 8 वोल्ट वाली के लिए ये करंट अपोजिट है, तो -7 की तरह ट्रीट होगा। ओके, और ये जो 7 एम्पियर है ये 120 के फेवर में ही चल रहा है, तो अगर कहीं पे 120 को पढ़ने की जरूरत आई तो उसके लिए ये 7 एम्पियर पॉजिटिव के लिए। बट हमारा फर्स्ट पार्ट सिंपल करंट ऑफ द सर्किट पूछा था, वो तो आ गया। अब आइए सेकंड पार्ट पे, ये सारा पॉइंट सेकंड पार्ट के लिए था। सेकंड पार्ट इज आस्किंग टर्मिनल वोल्टेज ऑफ बैटरी ड्यूरिंग चार्ज, तो बैटरी का चार्ज निकालना है टर्मिनल वोल्टेज। तो फॉर बैटरी हमारे पास ईएमएफ का फॉर्मूला क्या होता है भाई? ई इज इक्वल टू वी प्लस आई आर और वी इज इक्वल टू ई माइनस आई आर। ओके, तो चलिए ईएमएफ ऑफ द बैटरी 8 वोल्ट माइनस इस बैटरी के लिए ड्यूरिंग द चार्जिंग की बात हो रही है, चार्जिंग वाली बैटरी, तो चार्जिंग वाली बैटरी का करंट कितना है? 7, बट अपोजिट डायरेक्शन में है तो दैट्स वाई इट वुड बी ट्रीटेड एज -7। ये एक गलती हो गई होगी जिसका भी आंसर सेकेंड पार्ट का नहीं आ रहा होगा, इंटरनल हमारे पास 1 है। सो द टर्मिनल वोल्टेज इज 8 + 7 विच इज बीन 15 वोल्ट। एम आई क्लियर टू दिस पार्ट? ये समझ में आया सबको कि वाई आई हैव टेकन दिस? ओके, तो मैंने फॉर्मूला लिया हमारा जो जर्नल है, बट अगर कोई स्टूडेंट चार्जिंग वाला फॉर्मूला लगाना चाहता है जो मैंने आपको लेक्चर्स में दिए हैं, जैसे E इज इक्वल टू वी माइनस आई आर, फॉर द चार्जिंग द ईएमएफ इज माइनस आई आर, यानी यहां पे करंट की डायरेक्शन ऑलरेडी यूज है, वहां पे फिर आप करंट को -7 यूज नहीं करेंगे। ठीक है, ये वाला पॉइंट समझ पा रहे हैं? डन है। थर्ड पार्ट सिंपल है, द केमिकल एनर्जी स्टोर्ड इन द बैटरी इन द 5 मिनट। तो 5 मिनट में हमारी बैटरी में कितना केमिकल एनर्जी स्टोर्ड हुआ 5 मिनट में? तो केमिकल एनर्जी, हीट एनर्जी, फॉर्मूला आपके पास बिल्कुल सिंपल है, वी आई टी मीन्स द जो भी हमारे पास बैटरी है, तो उस बैटरी का वोल्टेज उस बैटरी का कितना है? 8। बैटरी में से करंट कितना जा रहा था? 7। ओके, और हमारा रजिस्टर बैटरी का कितना है? सॉरी टाइम, माई मिस्टेक, टाइम कितना है? 5 मिनट, तो 5 × 60। ओके, सो हमारे पास कितना हो गया? 8, 7 ×
how much? It would be 300, and it gives you 168,002. So how much heat has been stored in the battery in the 5 minute? 16,800 joule energy आपका वहाँ पे स्टोर होने वाला है. क्लियर हुआ? सो आई होप ये वाला पॉइंट आप सबको क्लियर होगा और ये वाला डाउट भी मैं आपका क्लियर करने में सक्सेसफुल रहा हूँ. डन है? चलिए ओके. नाउ हेयर आई गॉट अ वन मोर क्वेश्चन फ्रॉम द एच सी वर्मा असाइनमेंट एंड स्टूडेंट नेम एज सचिन. वो उसने डाउट मेरे साथ शेयर किया है एंड दिस क्वेश्चन वॉज द पार्ट ऑफ आई आई टी मेन 2014. क्वेश्चन बहुत आसान है, बस क्वेश्चन में एक चीज़ जो आप लोगों को समझनी है वो आप थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे. सो आई एम गोइंग टू जूम आउट दिस. इसे मैं थोड़ा सा जूम आउट कर रहा हूँ, मीन्स सो दैट डायग्राम थोड़ा सा लार्ज स्केल पर आ जाए ताकि आप लोगों को ये इश्यू ना दे. ओके, सो आई होप ये वाला पॉइंट क्लियर है. ओके, यहाँ पे कैलकुलेशन से ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग पार्ट है. ओके एवरीवन चेक दिस आउट. चलिए काम करना शुरू कर देते हैं यहाँ से. सो फ्रॉम हेयर व्हाट वी गेट, हमें क्या क्या मिल रहा है यहाँ से वो देखना शुरू करते हैं. सो 2 एम्पियर करंट. क्वेश्चन ने हमसे पूछा गया है एनर्जी स्टोर्ड इन द कैपेसिटर. ये रहा कैपेसिटर एंड कैपेसिटर इज कनेक्टेड अक्रॉस पी पॉइंट एंड क्यू पॉइंट. तो हमें एनर्जी चाहिए, तो एनर्जी ऑफ कैपेसिटर इज हाफ सी वी स्क्वेयर. तो यानी आई नीड द पोटेंशियल ऑफ कैपेसिटर, यानी आई नीड द पोटेंशियल ऑफ पी एंड क्यू पॉइंट. मुझे पी और क्यू का पोटेंशियल डिफरेंस चाहिए. अगर मुझे पी और क्यू का पोटेंशियल डिफरेंस मिल गया तो आई गॉट द पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस 4 माइक्रोफेराड. समझ रहे हो मेरे पॉइंट को? और अगर वो मिल गया तो हमारा एनर्जी स्टोर या एनर्जी को फाइंड आउट करना हमारे लिए कोई डिफिकल्ट पॉइंट नहीं होगा. तो चलिए स्टार्ट करते हैं. सो फ्रॉम हेयर स्टोरी को देखना, यहाँ से कितना करंट आ रहा है? 2 एम्पियर करंट आ रहा है. यहाँ से कितना आ रहा है? 1 एम्पियर. कैपेसिटर से कितना करंट जाएगा? 0. कैपेसिटर स्टेडी कंडीशन में कोई चार्ज फ्लो नहीं करवाता. जब भी कैपेसिटर से करंट होता है वो ड्यूरिंग चार्जिंग होता है. ओके, ड्यूरिंग चार्जिंग मतलब जब एक प्लेट लूज कर रही है एक प्लेट गेन, बट जब वो फुली चार्ज हो जाता है अपनी कैपेसिटी के अकॉर्डिंग तो वहाँ से कोई करंट नहीं जाएगा. इसका मतलब ऊपर से 1 एम्पियर आया, फ्रॉम द लेफ्ट साइड इट इज 2 एम्पियर, यहाँ से 1 एम्पियर यहाँ जाएगा नहीं, तो 5 ओम की तरफ कितना? 3 एम्पियर. ये वाला पॉइंट क्लियर हुआ? लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ चार्ज है, तो जितना करंट आएगा उतना ही करंट वापस जाने वाला है. तो ये वाला पॉइंट क्लियर हुआ? ओके, यहाँ से करंट कितना जाने वाला है बेटा? 3 एम्पियर. तो यहां से भी 3 एम्पियर. ओके, नाउ हम लोग पहुंच गए एस पॉइंट पे. अब एस से 4 ओम की तरफ कुछ जा रहा है बट अभी नहीं मालूम कितना है. 2 ओम की तरफ भी कुछ जाएगा बट नहीं मालूम कितना. यानी 3 एम्पियर 2 पार्ट्स में डिवाइड होगा क्योंकि आगे 2 रास्ते हैं, दोनों तरफ रेजिस्टेंस है, बट किसकी तरफ कितना जाएगा ये अभी तक डिफाइंड नहीं है. तो इसके लिए हम लोग क्यू की तरफ जाते हैं एंड कम टू दिस साइड. व्हाट इज द करंट हियर? 2 एम्पियर. सो दिस 2 एम्पियर इज गोइंग, ये 2 एम्पियर 2 एम्पियर करंट जा रहा है. यहां से कितना आ रहा है? 1 आ रहा है. तो देखो यहां से 1 आया और यहां से 2 जा रहा है, तो इसका मतलब यहां से आना चाहिए कि जाना चाहिए Q पॉइंट के रिस्पेक्ट में. समझ रहे हो आने जाने का खेल? अगर Q पॉइंट पे बॉटम से 1 एम्पियर करंट इज कमिंग एंड Q पॉइंट से 2 एम्पियर करंट इज गोइंग, जो कि आपके पास है, तो यहां से S से Q 1 एम्पियर करंट शुड कम. तो यहाँ से 1 आएगा, यहाँ से 1 आएगा, तभी तो यहाँ 2 जाने वाला है. तो यहाँ पे कितना है? 3 एम्पियर. तो यहाँ 1 एम्पियर आ रहा है तो 4 ओम के पास 2 एम्पियर चला गया. एम आई क्लियर? सो दिस इज द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ करंट. अब मुझे चाहिए पी और क्यू के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस, पी से लेके क्यू. सो लेट सपोज दिस इज द पॉइंट ए. सो देख सकते हैं पी क्यू जाए तो इससे अच्छा पी से ए चले, देन ए टू एस एंड देन एस टू क्यू. ये वाला पॉइंट समझ में आया? पी टू ए टू एस, एस टू क्यू. अगर नहीं समझ पा रहे हो तो ऐसे देखिए पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन पी एंड क्यू. तो वी पी माइनस वी क्यू, इसका मतलब तो यही होता है पोटेंशियल ऑफ पी माइनस पोटेंशियल ऑफ क्यू. इसका मीनिंग तो यही है बेटा. तो चलिए इज इट करेक्ट इफ आई राइट, अगर मैं इस एक्सप्रेशन को ऐसे लिख दूं, वी ए को माइनस कर दूं और वी ए को प्लस कर दूं, चलेगा ये? ये वाला पॉइंट समझ रहे हो? ओके, सिमिलरली एस को माइनस कर देता हूं क्योंकि मुझे अगला पॉइंट एस दिख रहा है और एस को ही ऐड कर देता हूं, चलेगा? और क्यू नेगेटिव में मेरे पास ऑलरेडी पहले से ही था. सो इज दैट, ये जो इक्वेशन मैंने मॉडिफाई करके बनाया आई थिंक ये सही है. तो इसका मतलब वी पी क्यू को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं.
तो व्हाट इज वी पी माइनस वी ए, इसे क्या लिखें, पोटेंशियल डिफरेंस ऑफ पी एंड ए। ए माइनस एस को क्या लिख लें, ए और एस का डिफरेंस, और एस और क्यू को क्या लिख लें, एस और क्यू का डिफरेंस। तो आई थिंक ये भी समझ में आ गया होगा मैंने कैसे लिखा। तो चलिए अब आ जाओ जल्दी जल्दी से, पी और ए, पी एंड ए के बीच में रेजिस्टेंस 5 ओम, करंट 3 एम्पियर, तो वोल्टेज कितना हो गया, आई इंटू आर, इट वुड बी 3 × 5। एम आई क्लियर? ओके, ए और एस में ध्यान देंगे, ए में रेजिस्टेंस, ए और एस में करंट इज 3, रेजिस्टेंस इज 1 ओम, तो वोल्टेज आई इंटू आर यानी 3 × 1। एस एंड क्यू, करंट कितना है 1 एम्पियर, रेजिस्टेंस कितना है 2, सो इट वुड बी आई इंटू आर। सो व्हाट इज द पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन पी एंड क्यू, द पोटेंशियल डिफरेंस इज 15 + 3 + 2 विच वुड बी 20 वोल्ट। सो द पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन पी पॉइंट एंड क्यू पॉइंट इज 20 वोल्ट। क्लियर? और अगर पी और क्यू का आ गया तो एनर्जी आपके सामने बिल्कुल आसान है, इट वुड बी वेरी ईजी टू सॉल्व दैट आउट, दैट एनर्जी इज इक्वल टू 1/2 CV² कैपेसिटेंस 4 μF एंड वोल्टेज का स्क्वायर इज 20² विच इज 400। सो आई गो विद 2 एंड आई गो विद 800 × 10⁻⁶ जूल, और -6 को मैं कैसे लिख सकता हूँ, माइक्रो में। सो वॉट इज द एनर्जी स्टोर्ड इन द कैपेसिटर एज शोन इन दिस सर्किट, द एनर्जी स्टोर्ड इन द कैपेसिटर इज 800 μJ। सो आई होप सचिन आपका डाउट बिल्कुल क्लियर हो गया होगा, और रेस्ट ऑफ भी बहुत सारे स्टूडेंट्स का भी हो गया होगा। ओके, तो चलिए वी विल प्रोसीड टू द नेक्स्ट। अगेन सचिन ने ही वापस से मुझे एक और डाउट, एच सी वर्मा, सो आई होप सचिन ने एच सी वर्मा की असाइनमेंट बिल्कुल अच्छे से सॉल्व की है। आई होप बाकी स्टूडेंट ने भी वर्मा सर की असाइनमेंट पे जा रहे हैं, एंड फ्रेंकली बताऊँ ये मेरा सबसे फेवरेट बुक है जो मैं हमेशा प्रेफर करता हूँ, वर्मा, एच सी वर्मा सर की असाइनमेंट्स, उनकी बुक्स, चाहे वो 9th, 10th, 11th, बिकॉज इट गिव्स यू अ कॉन्सेप्ट ऑफ द फिजिक्स, वेरी हाई कॉन्सेप्ट ऑफ द फिजिक्स इन द वेरी ईज लैंग्वेज। सो आई विल ऑलवेज सजेस्ट कि जब भी आपको टाइम मिले इन फ्यूचर, अगर आप अपनी फिजिक्स इन्हांस करना चाहते हैं, सो प्लीज़ एक बार इस बुक से ज़रूर जाना। तो असाइनमेंट तो मैं आपकी आपके साथ इसका डिस्कस और इसके साथ शेयर करता ही रहूँगा। तो चलिए सचिन का एक और डाउट है, एंड दिस डाउट जैसा कि मैं देख पा रही हूँ टेम्परेचर से रिलेटेड है, और ऐसा एक और डाउट एक स्टूडेंट ने भी मुझे भेजा था, तो आई थिंक वो स्टूडेंट का नाम तो मैं यहाँ नहीं लिख पाया हूँ, बट उनका वो क्लियर हो जाएगा टेम्परेचर से रिलेटेड। सो ही सेज अ रेजिस्टेंस ऑफ एन आयरन वायर एंड कॉपर वायर एट 20°C। सो इनिशियल टेम्परेचर हमारा है 20°C, और इन कैल्विन वी कैन गो 293 केल्विन, ओके 273 ऐड कर देते हैं, 3.9 and 4. सो आयरन रेजिस्टेंस इनिशियल, सो इनिशियल रेजिस्टेंस इज 3.9 ओम। कॉपर का कितना है भाई, कॉपर का मुझे गिवन है, सो कॉपर को मैं ब्लू में लिखने वाला हूँ, सो कॉपर का इनिशियल है मेरे पास 4.1 ओम, जैसा कि डायग्राम। एट वॉट टेम्परेचर देयर रेजिस्टेंस आर इक्वल, सो लेट सपोज एट टी टेम्परेचर, कितने पे, टी टेम्परेचर पे द रेजिस्टेंस, द फाइनल रेजिस्टेंस इज आर एफ, तो आयरन का नेट फाइनल रेजिस्टेंस आर एफ मान लेते हैं, और कॉपर का फाइनल मान लेते हैं कितना, ये भी आर एफ, ये दोनों रेजिस्टेंस किस टेम्परेचर पे इक्वल हो, तो लेट सपोज टी टेम्परेचर है, तो दोनों के लिए डेल्टा टी क्या हो गया भाई, हमारे कॉपर के लिए डेल्टा टी कितना हो गया भाई, हमारा आर फाइनल, फाइनल टेम्परेचर माइनस इनिशियल टेम्परेचर विच इज टी माइनस 293, ये हमारा डेल्टा टी है किसके लिए, कॉपर के लिए। ओके ओके, सिमिलरली हमारे पास आयरन के लिए डेल्टा टी भी कितना हो जाएगा, टी माइनस 293, क्योंकि देखो दोनों का इनिशियल टेम्परेचर सेम है, और जिस टेम्परेचर पे हमें उन्हें इक्वल करना है तो वो भी हमने दोनों का टी ही माना है, तो दोनों के लिए डेल्टा टी सेम है, और दोनों का आर एफ भी सेम ही होगा। तो चलिए विद टेम्परेचर हमारा जर्नल एक्सप्रेशन रेजिस्टेंस का क्या है, सो विद टेम्परेचर फॉर कंडक्टर की बात कर रहा हूँ बेटा, सो फॉर कंडक्टर फर्स्ट ऑफ ऑल रेजिस्टेंस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर, एन एक्सप्रेशन इज गिवन बाय आर टी इज इक्वल टू आर नॉट ब्रैकेट
वन प्लस, प्लीज ध्यान से देखेंगे इसे, आर टी इज इक्वल टू हमारे पास क्या होता है, आर नॉट वन प्लस अल्फा टी माइनस टी नॉट, ओके, जिसे आप इसे डेल्टा टी भी लिख सकते हो। तो चलिए अगर हम इसे दोनों एक्सप्रेशन के लिए लगाते हैं, फॉर आयरन एंड कॉपर दोनों के आर टी यानी दोनों के आर फाइनल को ऐसे लिख लें, आर फाइनल इज इक्वल टू आर इनिशियल वन प्लस अल्फा डेल्टा टी। तो चलिए दोनों के लिए अपना अपना काम करना शुरू कर देते हैं। सो कॉपर और आयरन दोनों का इक्वेट करते हैं, तो यहाँ से इक्वेट करके चलो कॉपर को देख, पहले आयरन को देखते हैं। तो आयरन का आरएफ क्या बनेगा, आयरन का आरएफ, आयरन का इनिशियल वन प्लस आयरन का अल्फा इंटू आयरन का डेल्टा टी शुड बी इक्वल टू फाइनल टेम्परेचर, फाइनल रेजिस्टेंस ऑफ कॉपर, कॉपर का भी तो फाइनल रेजिस्टेंस चाहिए हमें। तो चलिए सो कॉपर का फाइनल निकालते हैं बेटा। तो कॉपर का फाइनल इसी एक्सप्रेशन के अकॉर्डिंग हमारा आरएफ क्या बनेगा कॉपर के लिए, कॉपर के लिए द आरएफ इज दैट वुड बी आर इनिशियल वन प्लस अल्फा डेल्टा टी। कलर सिस्टम आप समझ पा रहे हैं कि जहां पे ब्लू है वो कॉपर का इंफॉर्मेशन रखा है, जहां पे रेड है वहां पे इसका, जब मैं एक्सप्रेशन कर रहा हूं। तो चलिए आर इनिशियल पे आ जाओ, रेड यानी आयरन का, तो आयरन का इनिशियल 3.9 वन प्लस आयरन का टेम्परेचर कॉफिशियंट हमारे पास है कितना, 5 × 10⁻³, ओके, तो 5 × 10⁻³ पर कैल्विन है और रजिस्टिविटी दिया हुआ है, बट हम रेजिस्टेंस की टर्म में भी जाएं तो चल जाएगा, कोई इश्यू नहीं चलेगा यहाँ पे। सो इट इज 5 × 10⁻³ डेल्टा टी शुड बी इक्वल टू कॉपर के लिए। सो कॉपर के लिए चलते हैं भाई, फिर से ब्लूज में काम करते हैं। कॉपर का इनिशियल यानी 20 डिग्री पर कॉपर का रेजिस्टेंस है 4.1 वन प्लस कॉपर का अल्फा 4 × 10⁻³ डेल्टा टी। ओके, मैंने वैल्यूज अलग अलग रखी हैं, अब मैं इसे सॉल्व करने जा रहा हूँ। ओके सो लेट अस सॉल्व दैट, सॉल्व कर लेते हैं। सो इफ आई ओपन द ब्रैकेट 3.9 प्लस 5 × 3.9 पे करने जाएंगे हम लोग यहाँ पे। तो इफ आई गो 5 × 3.9 सो 15 और 9 × 5 = 45, तो इट वुड बी 19.5 × 10⁻³ डेल्टा टी इज इक्वल टू 4.1, ब्रैकेट ओपन किया एंड इट वुड बी 16.4 × 10⁻³ डेल्टा टी। एम आई क्लियर? तो बस इसे बस सॉल्व करना है, तो जल्दी से मैं यहाँ पे सॉल्व कर रहा हूँ। प्लीज़ आई एम गोइंग ऑन दिस साइड, सो व्हेन आई टेक डेल्टा टी ऑन दिस साइड, इस वाले डेल्टा टी को अगर मैं इधर लेके आता हूँ तो 19.5 − 16.4, कैलकुलेशन थोड़ा सा क्विक कर रहा हूँ, सो इट गिव्स अस 3.1। सो 3.1 × 10⁻³ और डेल्टा टी कॉमन था एंड 4.9 − 3.9, इस 3.9 को अगर मैं इधर लेके जाता हूँ सो इट वुड गिव्स मी 0.2। सो व्हाट वुड बी द डेल्टा टी, डेल्टा टी वुड बी 0.2 डिवाइडेड बाय 3.1 × 10⁻³ एंड व्हेन आई गो एंड सॉल्व दैट इट गिव्स मी 64.51। सो व्हाट इज द डेल्टा टी, यानी डेल्टा टी कितना आया, 64.51 केल्विन। ओके, तो ये हमारा डेल्टा टी है और डेल्टा टी कितना था हमारा, फाइनल माइनस इनिशियल, तो यही हमारा क्या हुआ, टेम्परेचर ऑफ फाइनल माइनस टेम्परेचर ऑफ इनिशियल, फाइनल माइनस इनिशियल इज 293 इज इक्वल टू 64.51, समझ रहे हो? तो यहां से फाइनल टेम्परेचर इट वुड बी एड इन दिस, सो इट गिव्स यू 5 1 4 3 7 9 6 15 1 एंड इट वुड बी 357.51 केल्विन। आप चाहें तो इसे डिग्री सेल्सियस में भी कन्वर्ट कर सकते हो बाद में बाय, क्योंकि हमारा जो क्वेश्चन है उसमें हमें टेम्परेचर 20 डिग्री सेल्सियस में, सो इफ आई कन्वर्ट इनटू डिग्री सेल्सियस मींस इफ आई सब्ट्रैक्ट 293 तो इसका मतलब ये हमारा जो टेम्परेचर फाइनल टेम्परेचर है इट इज 64.51 जो हमारे पास आ जाएगा, जो कि हमारे पास 273 अगर करते हैं इट वुड बी 84.51। सो द फाइनल टेम्परेचर इज 84.51 डिग्री सेल्सियस और केल्विन में 357.51। एम आई क्लियर? ये वाले पॉइंट क्लियर हो गई बेटा, ये हमारा आंसर है।
this is our answer. I am highlighting this part. In Kelvin, it is 357. Or in degree Celsius, it is 84.51. Am I clear to that? Done? Okay. So now, this is hope. ये वाला क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा. जब भी टेम्परेचर का कोई गेम आएगा तो आप लोग उसे अच्छे से समझेंगे और अच्छे से बिल्कुल बेटर वे में कर लेंगे. डन है? ओके. सो नाउ दिस इज माय लास्ट क्वेश्चन. जो भूपेंद्र का डाउट था फ्रॉम द कॉम्बिनेशन ऑफ सेल, तो ज़्यादातर डाउट सेल के ही आ रहे हैं. तो चलिए आखिरी क्वेश्चन है, तो एक बार इस लास्ट क्वेश्चन को और देख लेते हैं. सो दिस क्वेश्चन सेज वी हैव 12 सेल्स. हमारे पास 12 सेल हैं. 12 सेल्स हैं बेटा. Each of EMF 1.5 volt, तो लिख लेता हूँ मैं यहाँ पे EMF is 1.5 volt and internal 0.5 ohm. Each cell का internal 0.5 है और हमारे पास 1.5 volt. They are arranged in M number of rows. तो जैसा आप देख पा रहे हैं डायग्राम में M number of rows हैं यहाँ पे, M number of. And each row carry, मतलब N number of cells. तो हर रो में N cells हैं. ओके तो n नंबर ऑफ सेल्स हर रो में हैं और ऐसी m रोज हैं और हमारे पास टोटल सेल हैं 12. तो नंबर ऑफ रोज इनटू ईच सेल इन वन रो गिव्स यू टोटल सेल. ये तो एक कॉमन सेंस की बात है भाई. अब आप ही देखिए, आपकी क्लास में इमेजिन दैट देर इज थ्री रोज. आपकी क्लास में थ्री रोज हैं, ओके, और ईच रो कैरीज 15 स्टूडेंट्स. इमेजिन कर लो, थ्री रोज और ईच रो में 15 स्टूडेंट है. तो बताइए आपकी क्लास के टोटल स्ट्रेंथ कितनी हो गई. 15 इंटू थ्री, इट वुड बी 45. सिंपल है ना? तो वही कॉन्सेप्ट हमने यहाँ लगाया. तो नंबर ऑफ रोज हमारे पास एम है और ईच रो में कितने सेल हैं, एन है. तो रो को अपना रो मानिए और ईच रो के स्टूडेंट को सेल की तरह मानिए. तो m into n गिव यू टोटल सेल विच इज 12. तो आई थिंक ये फर्स्ट इक्वेशन आपको समझ में आ गया होगा. क्लियर है? तो ये एक कॉमन सेंस वर्बली एक रिलेशन है m और n का. अब आगे चलते हैं. क्वेश्चन सेज कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ n एंड m फॉर विच कॉम्बिनेशन वुड सेंड द मैक्सिमम करंट थ्रू द एक्सटर्नल. तो एक्सटर्नल से मैक्सिमम करंट चाहिए. सो भाई मैक्सिमम करंट की कंडीशन हम लोग ऑलरेडी स्टडी कर चुके हैं इन द लेक्चर ऑन माय यूट्यूब चैनल, जो कि आप जानते हैं मिक्स ग्रुपिंग. तो मिक्स ग्रुपिंग का एक लेक्चर देखा था जहां पे हम लोगों ने कंडीशन ऑफ मैक्सिमम करंट रखी थी. वो ये दैट मैक्सिमम करंट वुड बी पॉसिबल व्हेन एक्सटर्नल रजिस्टर इज इक्वल टू नेट इंटरनल रजिस्टर. और किसी भी रो यानी मिक्स ग्रुपिंग में नेट इंटरनल कितना आता था, एन आर बाय एम. Where n shows number of cells in each row and m is the number of rows. तो चलिए वैल्यू रख देते हैं. कैपिटल R is 1.5, साफ साफ डायग्राम में दिख रहा है. n नहीं मालूम, इंटरनल is 0.5 and m is been m. तो चलिए अगर सॉल्व करें तो डेसिमल कैंसिल विद द डेसिमल एंड 5 3s are 15. सो बाय दिस आई गॉट n इज इक्वल टू 3 टाइम्स ऑफ n. तो चलिए मुझे एक और रिलेशन मिल गया. सो नाउ आई हैव टू रिलेशंस और टू इक्वेशंस इन टर्म्स ऑफ n एंड m. तो चलिए सॉल्व कर लेते हैं. तो बाय वन एंड टू, तो चलिए वन और टू से कर लेते हैं. सो बाय वन एंड टू, तो चलो बस वैल्यू रख देनी है आपको यहाँ पे. सो इफ आई रिप्लेस द टू, n की वैल्यू उठा के यहाँ पे अगर मैं रखता हूँ तो m इंटू 3m इज इक्वल टू 12 और m स्क्वायर इज इक्वल टू 4 और m इज इक्वल टू 2. वैसे तो m प्लस माइनस 2 आएगा. प्लस माइनस 2 मीन्स m कैन हैव टू वैल्यूज, प्लस 2 एज वेल एज माइनस 2, बट नंबर ऑफ रोज माइनस नहीं हो सकती. ऐसे सुना कितनी रो है, माइनस 2 रोज हैं. तो रोज नेगेटिव नहीं जा सकती, वो तो एक न्यूमेरिकल वैल्यू है, तो जस्ट पॉजिटिव ही जाएगा. सो इफ m इज 2 तो n बाई इक्वेशन नंबर 2, n इज इक्वल टू 3 टाइम्स ऑफ m विच इज बीन 2, तो n इज इक्वल टू 6. सो नंबर ऑफ रोज 2 होनी चाहिए और हर रो में कितने सेल होने चाहिए, 6, और टोटल सेल आप मल्टीप्लाई करके देख सकते हैं 12 ही. दिस वुड बी द वैल्यू ऑफ नंबर ऑफ रोज एंड नंबर ऑफ ईच रो में नंबर ऑफ सेल्स इफ वी वांट द मैक्सिमम करंट थ्रू द सर्किट. आई होप मैं ये लास्ट क्वेश्चन भी आपको क्लियर करने में सक्सेसफुल रहा हूँ.
So by this manner, I got these doubts from the student in the recent lectures. जो भी आपके साथ share किए cells के ज़्यादा आए तो ये doubts मेरे पास send हुए. So I will request for the future कि ऐसे ही आप अपने doubt भेजते रहिए और उन्हीं doubts को combine करके मैं आपकी एक effective way में आपको एक video बनाने की कोशिश करूँगा. So that ये video आपके doubt को तो solve करेगा ही करेगा, but along with that your friends, your colleagues, आपके जितने भी दोस्त हैं, आप अगर एक बार रिवीजन भी करना चाहते हैं, सो इट विल वर्क एज अ असाइनमेंट फॉर यू. सो आई होप आज का लेक्चर आपके लिए फ्रूटफुल रहा और इसने आपको कुछ इम्पॉर्टेंट नॉलेज दी होगी. सो टिल नाउ फाइनली थैंक्स टू ऑल फॉर वॉचिंग. सो टिल देन अपने डाउट भेजते रहिए, नेक्स्ट लेक्चर पर अपना काम करते रहिए. स्टे सेफ, स्टे हेल्दी, स्टे एट होम, अपना और अपने परिवार का ध्यान रखेंगे. थैंक यू वेरी मच. प्लीज़ एवरीवन.